Oh. Oh. हाँ जी बताइए क्या दिक्कत है? सर्वाइकल की दिक्कत है। अच्छा, कितने टाइम से? 2 साल हो गए। अच्छा, 5-6 साल हो गए। तो कोई इलाज कराया इसका पहले आपने? हाँ, क्या? फिजियोथेरेपी कराई थी। तो उससे सर्वाइकल से क्या होता है? ये पूरा हाथ में भी दर्द रहता है और ये कंधे, ठीक है, दोनों कंधे में, एक कंधे में? इधर साइड ज़्यादा हुआ है। जब दर्द हुआ तो सब यहाँ तक सारे में हुआ है, पर इधर साइड ज़्यादा है। ये राइट पेन है, लेफ्ट पेन है आपको? राइट ज़्यादा है। ये यहाँ दुख रहा है, यहाँ महसूस नहीं हो रहा है इतना। और ऊपर वाले में, इसमें? इसमें भी इधर तो पता चल रहा है दब रहा है, इधर कम महसूस होता है। हाँ तो वही बताइए ना, मैं वही जहाँ दर्द ज़्यादा हो रहा है वो महसूस बताइए। ये कहाँ दर्द हो रहा है? इधर यहाँ पे? इधर ही हो रहा है। ये वाला? ये भी इधर ही हो रहा है, इधर कम पता चलता है। ये दोनों दोनों बराबर है। दोनों बराबर। यहाँ पे ये भी बराबर है। दोनों साइड बराबर दर्द है? दर्द है कि नहीं है? हाँ, कमर से? ये इधर ज़्यादा हो रहा है। यहाँ पे? लेफ्ट साइड ज़्यादा है। ये वाला? ये सेम। ये दोनों बराबर है दोनों साइड दर्द है? ये वाला? ये भी सेम है। दोनों साइड से? यहाँ पे? यहाँ पे ये सब सेम है। बराबर दर्द है ये पूरे में? ये कोई दर्द आ रहा है आपको? हाँ, किस साइड? इस साइड तो चुभ रहा है, इस साइड दर्द हो रहा है। इस साइड चुभ रहा है, इस साइड दर्द हो रहा है? ऊपर भी यही बता रहे थे ना आप? हाँ, जहाँ दर्द हो रहा है वही बता रहे थे? हाँ। तो इधर की तरफ गर्दन घूमनी भी कम हो रही है, दर्द मतलब गर्दन इसमें दर्द होता है। अब दर्द हो रहा है इधर। ये फ्री है? कंधे में महसूस होता है, इधर यहाँ। खोला? सीधा ले लो।
फोल्डेड क्लियर, एकदम आंखों के आगे अंधेरा, एकदम लैट से उठी पीछे और अंधेरा, वहीं पे फेंट। अजय सिंह आप आ जाओ, जरा निकालो। जब ज़्यादा वर्कआउट करते हो तो हाथ कांपते हैं। वो हाथ थोड़ा सा ज़्यादा टाइट हो जाता है। नहीं ऐसे कंपन आती है। हाँ इसमें अभी ऐसे करोगे कि अभी इसमें जर्क्स नहीं कंपन नहीं, वाइब्रेशन नहीं, ऐसा वाइब्रेशन कभी नहीं आता है। बर्निंग आता है कभी नहीं आता। क्या हुआ? देखा ठीक है सर? एक मिनट हो गया। और मैं खुला? हाँ ठीक है। 10 बारी पीछे घुमाओ, 10 बारी आगे घुमाओ। मोटे लोग को तो मुझे लगता है प्रॉब्लम होता है, पतले लोगों को कैसे प्रॉब्लम हो जाती है? प्रॉब्लम का नाम ही प्रॉब्लम है ना। ठीक है। पीछे वेट डालो मेरे ऊपर। अपनी प्रॉब्लम बताइए, क्या थी, कितने साल से थी और क्या क्या इलाज करा चुके हो? 6 साल से सर्वाइकल की दिक्कत थी। अच्छा। फिजियोथेरेपी कराई थी ओके। काफ़ी टाइम पहले, जब भी 6 साल पहले। ओके। उसके बाद ठीक हो गया था, अब फिर से दिक्कत हो रही थी 1-1.5 साल से। ओके। तो अभी जो ट्रीटमेंट लिया है इसके बाद कैसा महसूस हो रहा है? अच्छा महसूस हो रहा है, पहले से कम है। कम है। तो शरीर जो आपका बिल्कुल लॉक हुआ हुआ था, हड्डियाँ जो जॉइंट्स वो अभी खुले हैं, तो ऐसा लग रहा है कुछ सांस सी आई है और हल्का हल्का सा लग रहा है। हल्का हल्का शरीर हल्का लग रहा है। तो हमारे जो व्यूवर्स हैं उनके लिए क्या मैसेज है आपके पास? उनको क्या संदेश देना चाहते हो, जो हमारे श्रोता हैं? कराएं, आराम लगेगा। अच्छा, तो दवाइयों में इलाज लगता है आपको इन सब प्रॉब्लम्स का? दवाई तो दर्द बंद कर देती हैं। हाँ हाँ। वो जो अंदर जो दिक्कत है वो तो नहीं ठीक कर पाते ना। ओके। Oh.